कभी कभी ऐसा होता है कि किचन में हम जाते हैं बनाने कुछ और ही प्लान से, लेकिन बन कुछ और ही जाता है। तो हुआ कुछ ऐसा कि आज मैं किचन में गई गाजर की सब्जी बनाने के लिए, लेकिन मेरी नजर पड़ी इस मूली पर। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इस जाते हुए सीजन का आज मूली का पराठा और साथ में गाजर का रायता बनाया। तो बस गाजर को बॉयल करके मस्त सा रायता तैयार किया, मूली को कद्दूकस करके डायरेक्ट आटे में मिलाया, बाकी मिर्च मसालों के साथ आटा गूंद लिया। इस तरीके से बनाया गया मूली का पराठा हमारे घर में ज्यादा ही पसंद किया जाता है। सरसों के तेल में मस्त अलट पलट के करारे करारे पराठे सेके। और हमारे घर में सभी को रायते के साथ पराठा नहीं पसंद है, इसलिए मैंने सब्जी भी बनाई और साथ में टमाटर की चटनी भी थी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो के साथ।